तो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज हम ये जो है मुर्गी के खड़ोड़े जो है इसका सालन बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इनको साफ़ करेंगे और इनका सारा कचरा वगैरह उतार कर फिर इनको पकाएंगे। यहाँ मैंने कढ़ाई में पानी को गर्म होने के लिए रखा हुआ है। अब इसमें डालते जाते हैं और साफ़ करते जाते हैं। तो यहाँ देखिए, एक को साफ़ कर लिया हमने बड़े अच्छे तरीके से। तो अभी दूसरों को डाला, अभी बारी बारी सारे फिर करते हैं, फिर आपको बाद मिल जाता है। तो ये हमने खरोड़े जो हैं साफ़ अच्छे तरीके से कर लिए हैं, ये देखें। तो अभी इधर कढ़ाई में मैंने पानी को गर्म होने के लिए रखा हुआ है और इधर इसमें थोड़ी सी हल्दी और नमक डाला हुआ है। तो अभी ये सारे जो पंजे हैं ये इसमें डाल देते हैं और फिर मसाला जो है वो बाद में ग्राइंड करके फिर इसमें डालते हैं। मसाले को इसमें डाल दिया अभी, तो अभी ये गल जाता है, फिर इसको हम बाद में भूनेंगे। तो अभी यहाँ पर देखें, हमारे जो है खरोड़े वो गल गए हैं। तो अभी हम इसमें नमक, मिर्च, घी और सारा कुछ डालते हैं और यहाँ पर थोड़ा सा उसका शोरबा निकला है, ये फिर हम बाद में उसमें डाल देंगे। नमक मिर्च इसमें डाल के अभी हम इसको अच्छे तरीके से फिर भूनते हैं और थोड़ा सा इसमें धनिया डालेंगे। तो अभी मैं इसमें धनिया को काटूंगी। तो अभी इस पर धनिया डाल दिया है। अभी ये हमने इसको भून लिया है। तो अभी इसमें वो जो हमने इसकी यखनी निकाली हुई है वो इसमें डालते हैं। तो देखें, खरोड़े मज़ेदार पंजे तैयार जो हो गए हैं, बहुत ही टेस्टी। तो अभी इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। तो अभी इसको एक उबाल आता है और फिर इसको उतार लेंगे। तो यहाँ पर हमारे जो हैं मुर्गी के खरोड़े जो है पक कर तैयार हो गए हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय।